तो हेलो एवरीवन। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि खीजर उमर अपनी वीडियोस में बैकग्राउंड म्यूजिक कैसे इस्तेमाल करता है। ओनली खीजर उमर ही नहीं, बाकी भी दूसरे यूट्यूब कंटेंट क्रिएटर, दूसरे वीडियो क्रिएटर जो हर किस्म की स्टोरीज वीडियोस में साउंड यूज होता है, वो आप भी कैसे यूज कर सकते हैं अपनी वीडियोस में, कैसे उस साउंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपने किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है। किसी भी ब्राउजर को, मैं इस वक्त अपने मोबाइल फोन पे क्रोम ब्राउजर को ओपन करने लगा हूं। क्रोम ब्राउजर को हमने ओपन कर लिया। इसके सर्च बार में हमने टाइप करना है नॉन कॉपीराइट फ्री म्यूजिक। ये आपने टाइप करना है। जब हमने ये टाइप कर लिया तो सबसे पहले ये देखिए आपके सामने बिल्कुल ये साइड पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू है। ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है। मैं जैसे जैसे कर रहा हूँ आप भी करें, आप भी ये साउंड डाउनलोड कर सकते हैं, अपनी वीडियोस में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने ये इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर लिया। इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करने के बाद ये नीचे देखें आपको बहुत सारे ऑप्शन शो हो रहे हैं। इनमें कॉमेडी भी है, इनमें व्लॉग्स भी हैं, इनमें मुख्तलिफ किस्म के म्यूजिक हैं। हम कॉमेडी के ऊपर क्लिक करते हैं। कॉमेडी के ऊपर ये देखें बहुत सारे म्यूजिक नीचे इसके नीचे शो हो रहे हैं। पहले म्यूजिक के ऊपर ये देखें हम क्लिक करने लगे हैं। ये हमने पहला म्यूजिक ऑन कर लिया। ये देखें ये तमाम वो वाले म्यूजिक हैं जो खीजर उमर और दूसरे क्रिएटर अपने वीडियोस में यूज करते हैं। आप भी अपनी वीडियोस में ये इस्तेमाल कर सकते हैं, ये साउंड यूज कर सकते हैं। ये बिल्कुल कॉपीराइट फ्री, नॉन कॉपीराइट म्यूजिक हैं। तो इन्हें इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले साइड पे ये डाउनलोड का ऑप्शन है। इस ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करेंगे और इन्हें डाउनलोड कर लेंगे। ये देखें हम क्लिक करने लगे हैं। ये एक साउंड हमने डाउनलोड कर लिया। इसके बाद हमने ये इस तरह जो भी आपको ये साउंड पसंद आता है आप उसके ऊपर क्लिक करें और आप उसे डाउनलोड करते जाएं। आप अपनी वीडियोस में इस्तेमाल करें। खीजर उमर भी इसी तरह वीडियोस बनाता है, दूसरे कंटेंट क्रिएटर भी इसी तरह के साउंड इस्तेमाल करके वीडियोस बनाते हैं। ये तमाम साउंड यहाँ से आपको मिल जाएंगे। तो अब उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों तक पहुंचाएं ताकि वो भी अपनी वीडियोस में इस किस्म का साउंड इस्तेमाल कर सकें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।